हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका राजवेद केयरिंग इंडिया में। आओ करें कुछ काम की बात मिल के साथ। जैसे कि आज आप देख रहे हैं, हम आपके लिए लेके आए हैं रिव्यू मेवर वसा का सिरप का। मेवर वसा का सिरप ये कफ एंड कोल्ड के लिए एक बेस्ट रेमेडी है, और जिनका पुराने से पुराना कोई भी ये है जिसकी वजह से उनको सांस लेने में परेशानी हो, उन्होंने एक बार ज़रूर इसे ट्राई करना है। इसके कंपोजिशन है, जैसे कि आप देख सकते हैं, 10 ml के साथ अंदर ढेर सारी चीज़ें भरी हुई है। अब इन सब का नाम लेते रहेंगे तो काफ़ी देर हो जाएगी, लेकिन आप देख सकते हैं यष्टि, वसा, गोजीवा, कंकोला, अम्लकी, कुलंजा, ऐसे काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स इसमें डाले हुए हैं। ये मसा का सिरप आता है 200 ml की पैकिंग में, जिसका दाम है 125 रुपये। डोसेज जैसे कि आप देख रहे हैं दिखाया गया है, हाफ टी स्पून थ्राइस अ डे। इन्फेंट्स के लिए है, चिल्ड्रंस 1 टीस्पून फुल 3 बार दिन में, और बड़े लोगों के लिए 2 टीस्पून फुल 3 बार दिन में। ये बहुत ही एक उम्दा प्रोडक्ट है मेवर आयुर्वेदिक कंपनी का, जो कि खांसी के लिए काम आता है। इसी तरह हम आपके लिए हर रोज़ नए नए प्रोडक्ट्स का रिव्यू लेके आते रहेंगे, तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।